অতি요 मौसम भवन দেশsureje আবহাওয়ার পূর্বাভাস জারি করেছে সেই এক নজরে জেনে নেওয়া যাক আজকে ভিডিও কে মুখ্য বিন্দু কি বাত করেন তো ও হ প্রচন্ড চক্রवाती तूफान মন্টা जो कि वेस्ट सेंट्रल बे ऑफ बंगाल के ऊपर स्थित है और इसके आज शाम और रात में काकीनाडा और कलिंगपटनम के बीच में एज ए प्रचंड चक्रवाती तूफान के रूप में लैंडफॉल करने की यानी क्रॉस करने की संभावनाएं बनी हुई हैं। दूसरा मुख्य बिंदु जो है वो है डिप्रेशन यानी अब दबाव का क्षेत्र जो कि ईस्ट सेंट्रल अरब सागर के ऊपर स्थित है चौबीस घंटे के दौरान दर्ज की गई वर्षा की बात करें तो तक आंध्र प्रदेश के अनंतपुरम स्टेशन पे 25 सेंटीमीटर की अत्यंत भारी वर्षा दर्ज की गई है पूर्वी राजस्थान गुजरात और पश्चिमी मध्य प्रदेश के ऊपर भी भारी से बहुत भारी वर्षा रिकॉर्ड की गई है जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं अगर भारी वर्षा की बात करें तो वो रायलसीमा केरला उड़ीसा छत्तीसगढ़ पूर्वी मध्य प्रदेश मध्य महाराष्ट्र और तमिलनाडु के ऊपर भी कुछ स्टेशनों पर दर्ज की गई आज का जो हमारा सबसे बड़ा सिस्टम है वो है प्रचंड चक्रवाती तूफान मोन्था जो अभी फिलहाल पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी के ऊपर स्थित है जो अभी लगभग जो मछलीपट्टनम है उसके 110 किलोमीटर साउथ साउथ ईस्ट डायरेक्शन में और काकीनाडा के 190 किलोमीटर साउथ साउथ ईस्ट डायरेक्शन में स्थित है इसके नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट -वर्ड इसकी मूवमेंट होती रहेगी और इसके आज शाम और रात्रि में आंध्र पर उसको मछलीपट्टनम और कलिंगपटनम के बीच में काकीनाडा के पास क्रॉस करने की यानी लैंडफॉल होने की संभावनाएं बनी हुई हैं लैंडफॉल के दौरान जो तेज सतही हवाएं चलेंगी उनकी स्पीड 90 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा और झोंकों में 110 किलोमीटर प्रति घंटे की भी हवाएं चल सकती हैं अब अगर हम अब दबाव का क्षेत्र जो हमारा आ, अरब सागर के ऊपर बना हुआ है उसके बारे में देखें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यह है अभी फिलहाल अगले जो मध्य पूर्व अरब सागर है उसके ऊपर स्थित है और इसके नॉर्थ नॉर्थ ईस्टवर्ड मूवमेंट अगले 36 घंटे के दौरान करने की संभावनाएं बनी हुई हैं। अब अगर हम प्रचंड चक्रवाती तूफान मोन्था अत्यंत भारी वर्षा की बात करें तो ये तेलंगाना का डिस्ट्रिक्ट लेवल मैप है तो इसमें आप देख सकते हैं कि आज 28 तारीख के लिए खमम बी कोंथागुडेम और मुंगलू के लिए अत्यंत भारी वर्षा का रेड अलर्ट जारी किया गया है तेलंगाना में आप देख सकते हैं कि उनतीस तारीख इस चक्रवाती तूफान का लैंडफॉल बाद आप देख सकते हैं कि तेलंगाना के उत्तर पूर्व जिलों में भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है उनतीस तारीख के लिए अब अगर हम उड़ीसा की डिस्ट्रिक्ट वाइज वार्निंग की चेतावनियों की बात करें तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं आज 28 तारीख के लिए मलकानगे कोरापुट रायगढ़ गजपति और गंजम जिलों के लिए अत्यंत भारी वर्षा की चेतावनियां दी गई है साथ ही नारायणपुर कालाहंडी इनके सटे हुए जिलों में बहुत भारी वर्षा की ऑरेंज कलर वार्निंग जारी की गई है कल के लिए यानी उनतीस तारीख के लिए अगर हम चेतावनियों की बात करें तो आप देख सकते हैं इन्हीं जिलों में गंजम और बाकी इन सभी जिलों में और काला हंडी को मिला के यहाँ पे भा, बहुत भारी वर्षा अत्यंत भारी वर्षा का रेड अलर्ट जारी किया गया है इनके सटे हुए जिलों में भारी वर्षा की बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है अब अगर हम तटीय आंध्र प्रदेश की बात करें तो जैसे जो ये हमारा प्रचंड चक्रवाती तूफान मोन्था है ये कलिंगपट्टनम और मछलीपट्टनम के बीच काकीनाडा के आसपास आज लैंडफॉल में आप देख सकते हैं कि समूचे आंध्र प्रदेश में बस जो पश्चिम में चार डिस्ट्रिक्ट उनको छोड़ के सब जगह अत्यंत भारी वर्षा से बहुत भारी वर्षा की चेतावनियां दी गई हैं जिसमें कि आप देख सकते हैं कि तिरुपति नेल्लोर प्रकाशम बपाटला पलनाडु गुंटूर एन कृष्णा वेस्ट गोदावरी कोनासीमा ईस्ट गोदावरी इलूरू काकीनाडा अलूरू सीताराम राजू विशाखापट्टनम, और में अत्यंत भारी वर्षा का रेड अलर्ट जारी किया गया है अगर हम उनतीस तारीख की वार्निंग की बात करें जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, तो इसमें भी आप देख सकते हैं कि उत्तरी जो तटीय आंध्र प्रदेश है वहां के जिलों के लिए बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है अब अगर हम छत्तीसगढ़ की डिस्ट्रिक्ट वाइज वार्निंग्स की बात करें तो छत्तीसगढ़ में आज बीजापुर और सुकमा ये जो जिले हैं जो कि दक्षिण छत्तीसगढ़ के ऊपर आते हैं इनके लिए आज अत्यंत भारी वर्षा का रेड अलर्ट और इनके ऊपर जो दक्षिण छत्तीसगढ़ आते हैं उनके लिए आ, बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है उनतीस तारीख के लिए आप देख पा रहे हैं जैसे कि इस मैप में कि जो पश्चिम छत्तीसगढ़ है वहां के जिलों के लिए बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है अब अगर हम पूरे इंडिया के लिए सब डिवीजन वाइज वार्निंग्स की बात करें तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे आज 28 तारीख की वार्निंग्स देख पा रहे हैं तो आंध्र प्रदेश तेलंगाना छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के लिए अत्यंत भारी वर्षा का रेड अलर्ट पश्चिम में सोरास्ट्र कछ के लिए बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है बचे हुए हिस्सों में आप देख सकते हैं कि वहां मध्य भारत में और उत्तरी प्रायद्वीप भारत में भारी वर्षा और मेघ गर्जन और लाइटनिंग की चेतावनिया जारी की गई है तमिलनाडु के लिए आज बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है उनतीस तारीख को विदर्भ के के और छत्तीसगढ़ के लिए बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है सौराष्ट्र कच्छ में भी बहुत भारी वर्षा का अलर्ट अगले चार दिनों तक यानी अट्ठाईस तारीख से इकतीस तारीख तक जारी रहेगा सकते हैं कि मध्य भारत और जो उत्तरी प्रायद्वीप भारत है वहां पे भी भारी वर्षा का अलर्ट जारी किया गया है अब अगर हम डे थ्री तीस अक्टूबर की वर्षा की चेतावनियों की बात करें तो आप इसमें देख सकते हैं कि ईस्ट मध्य प्रदेश और बिहार के लिए बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है चाहे पूर्वी भारत में और मध्य भारत में एक आध जगह पे भारी वर्षा हो सकती है इसलिए वहां पे आप देख सकते हैं कि भारी वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया गया मे भी असम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के लिए भारी वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया गया है इकतीस अक्टूबर की चेतावनियों की अगर हम बात करें तो आप जैसा कि देख रहे बिहार सब हिमालय वेस्ट बंगाल सिक्किम असम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के लिए बहुत भारी वर्षा का ऑरेंज अलर्ट पूर्वी भारत और बचे हुए पूर्वोत्तर भारत के लिए भी भारी वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया गया है नवंबर को जैसे कि पूर्वोत्तर भारत में भारी से बहुत भारी वर्षा हो सकती है जिसके लिए असम मेघालय और अरुणाचल प्रदेश को ऑरेंज अलर्ट में रखा गया है और नागालैंड मणिपुर त्रिपुरा मिजोरम को येलो अलर्ट में में ये सब हिमालयन वेस्ट बंगाल है और मध्य भारत में एक आध जगह पे मेघ गर्जन और बिजली कड़कने की संभावनाएं बनी हुई है दो नवंबर को समुद्र भारी वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया गया है और तीन नवंबर को असम मेघालय के लिए भारी वर्षा का येलो अलर्ट जारी किया गया है अब अगर हम मछुआरों के लिए जो चेतावनियां जारी की गई है उनके बारे में देखें तो आप देख सकते हैं कि जो आंध्र उत्तरी आंध्र प्रदेश कोस्ट है यानी विशाखापट्टनम से लेके काकीनाडा और मछलीपट्टनम तक वहां के लिए सीवियर साइक्लोनिक स्ट्रोम गेल विंड्स यानी 90 से 110 किलोमीटर एक हैं कि वही है उसके बाहर वाले सर्कल में वहां पे साइक्लोनिक विंड्स की चेतावनियां जारी की गई यानी 60 से अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की तेज और जो कि उड़ीसा तट और से लेके नीचे दक्षिण तटीय कर्नाटक आंध्र प्रदेश तक जाता है वहां के लिए पचपन से छप्पन पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकते हैं इसलिए हमारा मछुआरे भाइयों से निवेदन है जैसा कि हम आपको पिछले तीन से चार दिनों से सूचित करते आ रहे हैं आज और कल आप बंगाल की खाड़ी में ना जाए अरब सागर की अगर हम बात करें तो अरब सागर में आप देख सकते हैं कि इस मध्य सेंटर पूर, पूर्व पूर्व मध्य अरब सागर जो है वहाँ पे तेज़ हवाएं यानी स्क्वाली वेदर की चेतावनियाँ दी गई हैं जो कि 45 से 55 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज़ हवाएं चल सकती हैं अगर उनतीस तारीख की अगर हम बात करें तो उनतीस तारीख को क्योंकि लैंडफॉल आज रात हो चुका होगा तो आंध्र प्रदेश तट के लिए पचपन से पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की तेज हवाएं चलने का पूर्वानुमान किया गया है और उड़ीसा तट आंध्र प्रदेश तट और तमिलनाडु तट के लिए 45 से आ, 55 किलोमीटर प्रति घंटे की स्क्वाली इवेंट्स चलने की चेतावनियां जारी की गई है तीस तारीख को ये जो विंड वार्निंग्स है ये 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की हैं बंगाल की खाड़ी में लेकिन अरब सागर में जो चेतावनियां हैं वो अगले पाँच दिनों तक जारी रहेंगी और धीरे धीरे ये जो 45 से 55 किलोमीटर प्रति घंटे की तेज़ हवाएं हैं ये गुजरात तट के आसपास आने की संभावनाएं हैं एक तारीख को और दो तारीख को इसलिए अरब सागर के तट पे रहने वाले मछुआरे भाइयों से हमारा निवेदन है कि आप अगले पांच दिन डीप ओशन में अरब सागर में ना जाएं और एक इकतीस से दो तारीख के बीच में गुजरात तट जो है जो कि सौराष्ट्र तट है वहां पे भी ना जाएं मछुआरे अपनी गतिविधियां करने